أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين بيوم عداوتهم إلى أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم لا والله ما أراد الله من الناس إلا خصلة صلوات خدا عظیم عبادت قبول فرمائے اور اس مجلس سے آزادہ ثواب حاضرین دے مرحومین شہداء ملت جعفریہ دے نامہ اعمال درج فرمائے اللہ بیمارانو شفا نصیب فرمائے خصوصاً ممن مخصوصاً خدا لباس عافیت نصیب فرمائے خدا ملک پاکستان دی حفاظت فرمائے شیعان پاکستان دی حفاظت فرمائے مظلوم کربلا دی عزاداری دی حفاظت فرمائے پروردگار شیعان پاکستان نو اتفاق و اتحادی توفیق عنایت فرما صفے آزاد وارث امام زمان دے ظہور تعجیل فرما دعاواں دی قبولیت واسطے ایک مل کے بلند آواز نال صلوات سامعین محترم حاضرین گرامی احباب اہل بیت واجب القدر سامعین میں امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام دا ایک فرمان ذیشان ہے جڑا تھوڑی خدمت وچ تلاوت کرن دا شرف حاصل کیتا ہے جس وچ معصوم پہ فرمانن کہ لا واللہ ما اراد اللہ من الناس الا خصلتین کہ اللہ دی ذات بندے کولو صرف دو چیزاں دی طلبگار ہے اللہ اپنے بندے کولو صرف دو چیزاں دا طلبگار ہے مولا کیڑیاں دو چیزاں جنہاں دا خدا بندے کولو طلبگار ہے فرمایا ان یکر له بالنعم فیزیدا پہلی چیز جڑی خدا اپنے بندے کولو چاہندا ہے او اے ہے کہ جدہ خدا کوئی تو نعمت عطا کرے تو اس دا شکریہ ادا کرو سمجھ آ رہی ہے جدہ خدا کوئی نعمت عطا کرے اس دا شکریہ ادا کرو مولا میں جو خدا دا شکریہ ادا کراں پھر میں فائدہ کیا اسی امام نے فرمایا اَن يَكِرُ لَهُ بِالنِّعَم جدہ خدا تین کوئی نعمت عطا کرے اس دا شکریہ ادا کر نتیجہ تن فیزیدہ او رحمان اللہ نتیجے چنہ نعمتاں چ اضافہ کریں دا لگا دے سیا یعنی جدہ خدا کوئی نعمت عطا کرے اس دا شکریہ ادا کرنا چاہی دے تاکہ او خدا انہ نعمتاں چ اضافہ کر دے کیونکہ قرآن خود آ دے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا کہ اس کائنات تے خالق نے سن اتنیاں نعمتاں عطا کیتیاں ہیں کہ اگر انسان دی زندگی لگ جائے تو انسان انہاں نعمتاں نو شمار نہیں کر سکتا ایک بڑا خوبصورت جملہ ہے بی بی دا خطبہ فدق دا جملہ ہے اے مکتب اہل بیت دا اے ترہ امتیاز ہے کہ اللہ نے جیڑیاں ہستیاں سن عطا کیتیاں ہیں نا انہاں ہستیاں نے جتنا بھی خطبہ دیتا ہے جدن بھی خطبہ دیتا ہے جس مقام تے خطبہ دیتا ہے اپنا مجمع ہوئے یا پرایاں دا مجمع ہوئے یا اصحاب دا مجمع ہوئے انہاں ہستیاں نے جتنا بھی خطبہ دیتا ہے
अपने हर खुतबे की इब्तिदा अल्लाह की तौहीद तो कीती है। समझने मोहतरम जेड़ा तुसी खुतबे पढ़ो नाजुल बला थोड़ी तवज्जो मेरे पास हो आंदे बंदे वेंदे रासन जेड़ा नाजुल बलागा दे खुतबे ओ कदी तिलावत करो जेड़े कूफा और शाम दे बाजारा और दरबारा दे खुतबे ओ तुसी तिलावत करो इमाम सज्जाद दा खुतबा तिलावत करो मौला अब्बास दा खुतबा तिलावत करो इमाम हसन मुश्तबा मौला हुसैन दे जेड़े खुतबे उन्होंने तिलावत करो आइम्मा दे बाकियां दे जेड़ना दे जेड़े खुतबे हैं कदी ओ तुसी तिलावत करो बीबी दे खुतबे फदक तिलावत करो तो हर खुतबे की इब्तिदा अल्लाह की तौहीद तो है। तो सामईन मोहतरम जेड़ा बीबी ने अपने बाबे दे मिंबर दे सामने खलो के एक खुतबा दिता जिसनु खुतबा फदक आदे हैं तो सामईन मोहतरम उस विच जेड़ी सब तो पहले अल्लाह की तौहीद नु बयान किया उस दे विच खूबसूरत जुमला इरशाद फरमाया और वो केड़ा जुमला फरमाया कि जम्मा अनिल ऐसा अददोहा कि उस दिया नेमतां दा दायरा इतना वसी है कि कोई इंसान उन्हां नेमतां नूं शुमार ही नहीं कर सकता। कोई बंदा उन्हां नेमतां शुमार ही नहीं कर सकता जितना चाहे शुमार नहीं कर सकता। तो समय ने मोहतरम जेड़ा बंदा गिनती नहीं कर नींदर आ गई नहीं जल नींद जिस उबासी लई मेरे सामने मैं फिर उसकी मेहनत करे समय यही ना करो मेहरबानी कर जदा कोई बंदा उदियां नेमतां शुमार ही नहीं कर सकता फिर कौन है जेड़ा उसका शुक्रिया अदा कर सके उस दिया नेमतां दा कौन है फिर शुक्रिया अदा कर सके। लेकिन कुरान आदा है लइन शकरतुम लज़ीदन्नकुम जदों रहमान कोई नेमत अता करे शुक्रिया जरूर अदा कर क्यों लअज़ीदन्नकुम ओना च इजाफा करे सिया एक नेमत देसी तू उन्हें शुक्रिया अदा कर फिर नतीजतन ओना नेमतां विच इजाफा करे सिया तो खुदाया तू आदा मेरिया नेमतां दा शुक्रिया अदा कर कोई सन तरीका भी दस्या होया कि किवें असी शुक्रिया तेरा अदा करिए खुदाया तेरिया नेमतां दा शुक्रिया किंज अदा करिए तो आवाज़ परवरदिगार आई मैं जो दुनिया ते अपने नुमाइंदे भेजे 12 भेजें 14 भेजें उन्होंने दरवाजे ते जा ते दस्तक दे के उन्होंने कोलो पूछ के मैं खुदा दा शुक्रिया किवें अदा करना है। समय नहीं मोहतरम मैं सहीफ़ सज्जादिया खोली मैं सहीफ़ सज्जादिया किताब खोली ते इमाम अलैहिस्सलाम दा फरमान सामने आया ते पता चल गया इमाम सादिक ने फरमाया अगर तू चाहना है ना कि खुदा दा शुक्रिया अदा कर तो खुदा दे अगर तू चाहना है मेरा शुक्रिया अदा कर ते जा सादिक आल मुहम्मद दे दरवाजे ते और उन्हें कोलो पूछ किया कि मैं खुदा दा शुक्रिया अदा किवें करा तो जद मैं सादिक इमाम दे दरवाजे ते आया ते अंदरों आवाज आई आ मैं तन शुक्र दा तरीका दसा मासूम फरमाने शुक्र नेमत इज्तनाबुल महारिम व तमाम शुक्र कौल रजुल अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन शुक्र दा तरीका ए है हराम तो तू बचदा जा वाजिब नू तू अदा करदा जा खुदा जिस हाल च भी रखे तेरी जुबान ते हिक्का जुमला होवे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन मासूम फरमाने शुक्र तू करेंदा जा नेमता च इजाफा और रहमान करेंदा लगा रसिया तो जो है समय ने मौत इस सादिक इमाम ने सन शुक्र दा तरीका दस्या है मैं खुदा दे तू मेरा शुक्रिया किंज अदा कर जाके आले मुहम्मद को लो पुछ ते इमाम दे कोल जदा मैं आया ते इमाम फरमाया शुक्र नेमत इज्तनाबुल महारिम हराम तू बच ते वाजिब नू अदा कर ते खुदा जेड़े हाल च रखे ना शुक्रा ना बण हिक्का जुमला जुबान ते रख अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन शुक्र तू करेंदा वैसे नेमता च इजाफा और रहमान करेंदा लगा फिर समय ने मोहतरम हदीसे कुदसी दे कितने खूबसूरत जुमले हाँ रहमान आदा उज़कुरूनी अज़कुरुकुम बिन्निअमती उज़कुरूनी अज़कुरुकुम बिन्निअमती ओ परवरदिगार तौन पे आदा है मेरा बंदा मैंने याद किया कर मेरा बंदा तू मैंने याद किया कर इंसान लालची है ना फिर आदा मैं जे तैन याद करा तो फिर जवाबन मेरे नाल के सा अमल मेरे नाल के कोई जवाब रहमान आदा आ उज़कुरूनी तू मैंने याद करे से ना अज़कुरुकुम बिन्निअमती मैं अपनी नेमत अता करके तैन याद करे सा
जद तू मैं याद करे से ना फिर मैं तेन अपनी नेमत अता करके याद करे स फिर अदीसे कुछ अगले जुमले फिर रहमान दे उद कुरूनी बिताते वल इबादा खुदाया फिर कह कि याद करा कोई याद करन दा तरीका तू आ दे मैं याद करो हूँ खुदाया ये भी दस मैं याद किवें करा तुन तो फिर रहमान दे उद कुरूनी बिताते वल इबादा तू मेरी इतात करके मैं याद कर तू मेरी इबादत करके मैं याद कर खुदाया मैं जो तेरी इतात करा खुदाया मैं जो तेरी इबादत करा तो फिर वो फिर मैं के फायदा उस रहमाना दे जदा तू मैं तू मेरी इतात करे से ते मेरी इबादत करे से ते मैं 14 दा खालिक फिर तेरे नाल वादा करे ना अज़कुरुकुम बिन्नियमत वल एहसान वर रहमत वर रिज़वान तू ते खाली इतात करे से ना मेरी ते नाल इबादत करके मैं याद करे से मैं 14 दा खालिक तेरे नाल वादा पिया करे ना फिर मैं तेन याद करे सा किवें नेमता अता करके याद करे सा एहसान करके याद करे सा अपनी रिजात दे नाल तेन याद करे सा अपनी रहमत दा मी वसा के तेन याद करे सा तू इतात त कर मेरी तू इबादत त कर मेरी फिर मैं तेन याद करे सा और याद भी किवें करे सा नेमता अता करके याद करे सा तेरे ते एहसान करके तेन याद करे सा तेन तेरी मैं अपनी रजा तन दे के याद करे सा अपनी रहमतां दा मीह वसा के तेन याद करे सा फिर अगले जुमले रहमान दे तू एक बार याद त कर मैं तू तो मैं याद ही कदी नहीं किया एक बार मैं याद त कर खुदाया कितने याद करा रहमाना दे मन ज़करनी फी मलाई मिनन नास तू मैं याद कर लोगों च बह के तू मैं याद कीता कर ए मैं हदीसे कुछ सी पिया पढ़दा तू मैं याद कीता कर लोगों के इज्तिमा च तू मैं याद कीता कर बन्नियां दे विच बह के जिथे चार बंदे होवे जिथे कोई मजलिस होवे जिथे कोई महफल होवे जिथे चार बंदे बैठे होवे उन्हां बन्नियां दे विच बह के तू मैं याद कीता कर बातू वो गल खुदाया मैं जे तेन याद करा ते मैंने के फायदा उसी रहमान आते मन ज़करनी फी मलाई मिनन नास जदा तू लोगों के इज्तिमा च बह के मैंने याद करे से ना मैं 14 दा खालिक तेरे नाल वादा करे ना ज़कर तू हू फी मलाई मिनल मलाइका जदा तू लोगों च बह के मैंने याद करे से मैं 14 दा खालिक मलाइका च तेन याद करे बारे दीगर बुलंद तार सलवात पढ़ लो सारे साहब तवज्जो है सामईन मोहतरम और रहमान अपने बंदे नाल बड़ी मोहब्बत करें दे ओ अल्लाह अपने बंदे नाल बड़ी मोहब्बत करें उन्हें लोगों बह के तू मैं याद कर तू लोगों च बह के कर सकता है ना जितों तक तेरा वस लगता है तू लोगों च बह के तो कम अज़ कम मैं याद किया कर लोगों च बह के तू याद कर मलाइका दे इज्तिमा च मैं तेन याद करे सा उसकी करीमी का अंदाजा लो कि इंसान तो कितना मेहरबान है इंसान की जिंदगी की बका वास्ते त्रै चीज़ों की जरूरत होंगी है त्रै चीज़ों की केड़ी केड़ी सब तो पहली चीज़ हवा की जरूरत होंगी है हवा की जरूरत होंगी है कोई ऐसा खिता वेखाओ जमीन का जिथे हवा ना हो दूसरी चीज़ पानी की जरूरत होंगी है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस जमीन ते खुशकी नू घट रखे तो पानी नू ज़्यादा रखे तो जिथे पानी नहीं उत्थे फिजा के जरिए मुहैया किया इस पानी जी बदलों के जरिए फरावानी की इस पानी की समझने मोहतरम और तीसरी चीज़ गिज़ा बहुत जरूरी है रहमान अल्लाह अपनी ला रहे वो बेब किताब फरमेंद फम बतना हदाए कदात बहचत इन मकान लकुम इन अन तुम बितु शजर अलाहन मल्ला बल हम कौम या अदलून ए पहाड़ ए जड़े मैं दरख्त लाएन ए बागात उगाएन ये कहना कम है ये बाग लाना कहना कम है ये गिजा लाना कहना कम है रहमान दे भी मेरा कम है ये आम बंद तुम अंदाजा लो उसकी जमीन हिके फल मुख्तलिफ हैं शक्ल मुख्तलिफ हैं रंग मुख्तलिफ हैं जायके मुख्तलिफ हैं उस जमीन चो सब्जी पे ही निकलती है रंग मुख्तलिफ हैं जायके मुख्तलिफ हैं शक्ल मुख्तलिफ हैं ये उसकी करीमी है ना सावाई ने मोहतरम वो बड़ा करीम है वो बड़ा करीम है हाँ उस नेमता की हद कर छोड़िए
तुसी यकीन करो अगर इंसान अपने वजूद ते नज़र दौड़ाए ना तो इंसान दे वजूद ही इतनी अल्लाह दी जात ने नेमत रखी कि इंसान हक शुक्र अदा नहीं कर सकता। इंसान दे वजूद जेड़ा चलन वाला साह है, इंसान अगर चाहे कि इस एक साह का शुक्रिया अदा करे जिंदगी मुक सकती है, इस एक साह का हक शुक्र अदा नहीं कर सकता। एक साह का शुक्रिया अदा करने वास्ते सर सजदे च रखे, सर चावे वत सा आवे वत सर सजदे च रखे, वत शुक्रिया अदा करे वत सर चाहे वत अगले साह का शुक्रिया अदा करे, वत सर चाहे वत अगले साह का शुक्रिया। सामईन मोहतरम, चाहता रवे सिर ते रखता रवे, चाहता रवे सिर ते रखता रवे, जिंदगी मुक सकती है, एक साह का हक शुक्र अदा नहीं कर सकता। पहली चीज रहमान अल्लाह दा यकिर लहू बिन नियाम फयजीदा, कि जदर रहमान अल्लाह तुहानू कोई नेमत अता करे तो उसका शुक्रिया अदा करो, नतीजतन और रहमान उन्होंने नेमतन च इजाफा कर सिया। अल्लाह याद करो, उदी इतात करो, इतात ने नाल याद करो, इबादत करके उसनु याद करो, फिर नतीजतन और रहमान अल्लाह अपनिया रहमतन मी वसैसी ते तुहन याद करे सिया। मौला दूसरी चीज केड़ी है, मौला दूसरी चीज केड़ी है जड़ी खुदा साढ़े तो चाहता है, एक तो चाहता है भाई जदे उसन कोई नेमत दे तो असं उसका शुक्रिया अदा करें। तो दूसरी चीज फरमाया, दूसरी चीज वबे जुनूब, जद तू गुनाह करे ना फयगफिरहा लहुम, जद तू गुनाह करे ना ते फिर गुनाह करके ते शकिस्ता हाल उदी बारगाह च आ जा ते रोंदियां अखी नाल शकिस्ता हाल नाल उदी बारगाह च आके दुआ मंग, ओ करीम है ओ तेरे सारे गुनाहों नू नेकियां तब्दील कर दे सिया। वो अदे नेमत देवां तो उसका शुक्रिया अदा कर, तो नतीजे नेमत च इजाफा करे सा। गुनाह करके जद तू मेरी बारगाह च आसें, हाँ सिदके दिल नाल तू मेरे को अपने गुनाहों की माफ़ी मंग से, मैं करीम हाँ, मैं तेरे सारे गुनाह माफ़ कर दे। इतना खूबसूरत जुमला है सहीफ है सज्जादिया का, जिस इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इमाम सज्जाद, अनादा बैन यदैक खाज़िउन ज़लीलुन रागिमुन अन तुअज़्ज़िबनी। हाँ इमाम पे फरमाने खुदाया, इमाम असल इमाम तो सन पैगाम देने आए ना भाई, तुसी खुदा को मंगना है तो इस तरीके नाल मंगो जिस तरह मैं सज्जाद अपने खालिक को मंग रहा। खुदाया मैं जलील हाँ, मैं मिसकीन हाँ, ऐ खुदाया मेरे गुनाह माफ़ कर, मैं शिकस्ता हाल हाँ, मैं त्रुटे हुए दिल नाल तेरी बारगाह च आ गया। ऐ खुदाया तन अपने असमाए हुस्न दा वास्ता, खुदाया तू सत्तार उल अय्यूब है, खुदाया तू परदे परदियां ते तू गुनाहों ते परदे पावन वाला है, करीम अल्लाह तू मेरे गुनाह माफ़ कर दे। समझने मोहतरम असी ना ना वेंदे उसकी बारगाह, असल असी ना ना वेंदे उसकी बारगाह च, वो तो सन दिहाड़ी पांच वारी बुलाएंदे, वो करीम तो दिहाड़ी सन पांच दफा बुलाएंदे। कायनात का कोई एक बादशाह ऐसा विखाओ जेड़ा अपने बंदे दिहाड़ी पांच वारी याद होवे आ ना मेरे कोल, कोई है दुनिया का बादशाह जेड़ा याद होवे आ ना मेरे कोल, आ ना मेरे नाल गल्ला क्यों नहीं करेंदा, आ ना मेरे नाल राजो न्याज कर, मेरे नाल गुफ्तगु कर, आ ना मेरे दरवाजे अगू चुप करके क्यों गुजरवाने, तू मेरे घर क्यों नहीं आंदा, तू मेरी मस्जिद क्यों नहीं आंदा, तू मेरे घर क्यों नहीं आंदा, तू आया कर मेरे नाल गल्ला कीता कर। 50 साल 60 साल जिंदगी का एक हिस्सा गुजरन तो बाद समझने मोहतरम जब बंदा पशेमान हो वेंदा ना, तो जिंदगी दे दिन जब खत्म होवन दे नज़दीक आंदे ना, तो फिर वो क्या करता है, मस्जिद जाता है, उदी बारगाह जाके बांधता है, अपने गुनाहों की माफ़ी मंगता है, कुरान की तिलावत करता है, अस्तगफार दियाँ तस्बियां पढ़ता है, तो फिर होंदा क्या है, 50 साल 60 साल 70 साल बाद जब इंसान नूं होश आंदा है ना कि हुण जिंदगी दे लम्हात थोड़े रह गए, फिर मस्जिद की जीनत मन के बनते हो ना, लेकिन उसकी करीमी का अंदाजा लोग ता देना हुण आ रहा 50 साल बाद 60 साल बाद, वो करीम कदी तो नहीं जो नहीं आता, तू वादे तू नहीं ना आया, मैं तो तेरा इंतजार पिया करदा ना, 20 साल हो गए, 30 साल गुजर गए, 40 साल गुजर गए, 50 साल गुजर गए, 60 साल गुजर गए, नहीं आया तो तू नहीं ना आया, मैं तो तेरा इंतजार पिया करे ना, चल आ गया देर ना ही आया है, आ तक गया है ना, भावे देर ना ही आया है आ तक गए, चल आ गए हूँ सिद के दिल नाल आ मेरी बारगाह झुक जा, फिर तेरे झुक के मंगने च देर है, मेरे अता करने च देर कोई नहीं।
हाँ तेरे मंगण देर है मेरे अता करने देर कोई नहीं समय नहीं मोहतरम। मैं सही फे सजादिया दे इमाम अलैहिस्सलाम ने सन जरा तरीका दसया ना भी खुदा को किवें मंगना है मैं उतन दसदा इमाम अलैहिस्सलाम दे जेड़े सही फे सजादिया दे जुमले यकीन करो जदा मैं पढ़िया है मैं मेरे रोंगटे खड़े हो गए इन्होंने जुमलियाँ तो बाद ए जड़े मैं जुमले पढ़े इमाम पे फरमा देना खुदाया वहाज़े हि नफ्सल जुजुआ खुदाया तू मेरे बेताब नफ्स ते रहम फरमा खुदाया तू मेरे बेताब नफ्स ते रहम फरमा वहाज़े हि दम्मतल हुलुआ खुदाया तू मेरा बेकरार हड्डियां दे ढांचे ते रहम फरमा खुदा तू मेरी इन्ना नाजुक हड्डियां ते रहम फरमा। अगले जुमले च इमाम ने फरमाया ला तस्तती उसौता ला तस्तती हर शमसे ला तस्तती हर शमसे खुदाया मेरा जिसम ता इतना नाजुक है खुदाया मैं ता सूरज दी तप बर्दाश्त नहीं कर सकदा खुदाया मैं ता सूरज दी गर्मी बर्दाश्त नहीं कर सकदा फकैफ तस्तती हर नारे खुदाया जदा इस आम सूरज की गर्मी मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता मैं जहन्नुम दी आग नु किवें बर्दाश्त करे सा। इमाम सज्जाद ते जुमले ने खुदाया जदा मैं सूरज की गर्मी नु आम सूरज हालांकि सूरज कितना दूर है लेकिन फिर भी मैं इस गर्मी नु बर्दाश्त नहीं कर सकता तो खुदाया मैं तेरे जहन्नुम दी आग नु किवें बर्दाश्त करे सा। अगले जुमले फिर आम ने फरमाया ला तस्तती उसौता रादिक खुदाया मैं ते तेरे बदलां दी गरज नहीं सुन सकदा खुदाया मैं डर वैना मेरे अंदर खौफ आ वैंदा है अंदर खौफ दा खौफ पैदा होंदा है मैं डर वैना मेरा जिस्म कंबण लग पौंदा है जदा मैं बदलां दी गरज सुनदा ला तस्तती उसौता रादिक खुदाया मैं ते बदलां दी गरज नहीं सुन सकदा फकैफ तस्तती ओ सौत गज़ब खुदाया मैं तेरे गज़ब दी आवाज़ नू किवें बर्दाश्त करे सा मैं तेरे गज़ब दी आवाज़ नू किवें सुन सा या अरहमर रहीमीन ऐ रहम करन वाला अल्लाह या दल जलाल वाले इकराम व तुब अलैया इन्नक अंत तवाबुर रहीम खुदाया तू तो तौबा कबूल करन वाला है खुदाया तू मेरी तौबा कबूल कर। दुआ खुमैल दे जुमले खूबसूरत जुमले अल्लाहुम्मा मौला या कम मिन कबीयन सतरता कितने ही मैं गुनाह कीते जिन्हें तू पर्दा छा पाए खुदाया मैं कितने गुनाह कीते जिन्हें तू पर्दा पाए व कम मिन फाद मिन अल बलाए अकलता कितनिया बलाइयां हैं जड़िया आनियां पियां ते खुदाया तू टाल छोड़ी हैं व कम मिन इसारे वकईता कितनिया मैं ठोकरां पियां लगदियां हैं जिन्हें तो तू मैं सहारा दिता है व कम मिन मकरूइन दफाता तू खुदाया कितनिया बुराइयां तू मैंने बचा लिया है वकम मिन सनाए जमीन लस्त अहलन लहू नशरता हाँ ऐस जुमले ते तवज्जो करे खुदाया कितनिया एक ऐसियां नेकियां जेड़ियां तू लोगां च आम कर छोड़ियां मैं तो उन्हां दा अहली कोई नस खुदाया तू मेरे गुनाहां ते पर्दा चपाया है ते लोग मैं आदन हाजी साहब लोग मैं आदन शाह साहब लोग मैं आदन चौधरी साहब लोग मैं आदन मौलाना साहब अल्लामा साहब ते खुदाया तू सत्तार उल अयूब है ते तू मेरे सारिया गुनाहों ते पर्दा पा के ते इन सारिया बनिया दे सामने तू मेरिया अच्छाइयां जाहिर कर छोड़ियां तू तो सत्तार उल अयूब है कदी जेड़े गुनाह मैं तनहाई च करें ना अगर ये मेरे घर वालों नू पता लग वन वो तो कदी मैं घर दाखिल ही ना होवन देवे वो मैं कदी घर दाखिल ना होवन देवे समय ने मोहतरम मोहदा आ सिदके दिल नाल एक बारी मेरी बारगाह झुक जा तू मंग तो सही किसी तरीके नाल मेरी रहमत दे दरवाजे हर वेले तेरे वास्ते खुले हुए हर वेले खुले जेड़े वेले मर्जी आ जा शैतान आखे ही ना मैं गुमराह करे सा ते आवाज़े परवरदिगारे ठीक है तू गुमराह कर तू मेरे बनियान गुमराह कर तू गुमराह करेंदा वैसे तो मैं तौबा दे दरवाजे खोल दे सा जदा वो गुनाह करके मेरी बारगाह आसन आके तौबा करे सें मैं उन्होंने सारे गुनाह माफ़ कर सा तो फिर आंसू आवे ना जदा अख ते सुरों दी अखी नाल जेड़ा बंदा दुआ करे खुदा फिर उस दुआ नू कदी रद्द नहीं करेंदा ते फिर न रोवणा भी तो करबला भी तो तुहाडे कोल है फिर करबला नू याद करके रुन्ना कर मौला तन वास्ता मौलन वास्ता देता कर उस दी जात नू वास्ता खुदाया तन वास्ता शहज़ादे अली अकबर दी जवानी दा वत न रोवणा भी तो अगला वास्ता देता कर खुदाया तन वास्ता अली असगर दी छोटी जी गर्दन दा
वत भी न रोवण आवीता वास्ता दिती आया कर खुदाया तन वास्ता मौला अब्बास दे कटे होया बाजुआ दा वत भी न रोवण आवीता वास्ता दिता कर खुदाया तन वास्ता मौला हुसैन दिया जरबा दा वत भी न रोवण आवीता वास्ता दिता कर खुदाया तन वास्ता शाम गरीबा दी उजड़ी हुई जैनब दा ते जे वत भी न रोवण आवी एक वास्ता खुदा कदी रद निया करेंदा ओ वास्ता दे में खुदाया तन वास्ता बतूल दिया त्रुटियां हुई पसलियां ना फिर खुदा तेरे गुनाह माफ करे सिया करीमे तेरे गुनाह माफ कर दे सी। आओ वज़ादारो चंद जुमले वक्त बहुत ही मुख्तसर रह गया हूँ जितना वक्त है उस वक्त के अंदर ही मैं चंद जुमले अर्ज करना। दो जवान ऐसे करबला दे मैदान जिन्हें कसरत नाल मौत मंगी है कसरत नाल आज कल अज नौ दी रात हो गई है कल नौ दा दिन ते परसों दा मुहर्रम चमन बतूल ते लुट पै वैसी दो जवान ऐसे जिन्हें कसरत नाल मौत मंगी केड़े पहला जवान हजरत जौन हबशी ये बार बार आंदे हैं आखे ना मौला मैंने इजाजत है मैदान लगा वन्या फरमावे ना की मैं टोरा तू मेरे सज्जादा गुलाम है सुबहान अल्लाह कोशिश करे मेरे नाल सफर करें दा आवें आजादार हाँ तू मेरे सज्जाद दा गुलाम है बार बार आवे ना तो जदा आखिरी बारी आए ना आ दिन मौला मैंने समझ आ गई है बे तुसी मैंने मैदान क्यों ना वंजण दें दे पर मैं जौन के समझे तेरे जहन च के ख्याल आए आदे मौला मैंने हूँ समझ आई है बे तुसी मैंने मैदान क्यों ना वेण दें दे पर मैं जौन दस न के समझे आदे मौला मेरा रंग काला है ना मौला मेरा स्याह खून है ना तो तुस नौ ना चाहते जो अकबर दे खून नाल मेरा खून रल वंजे हाँ नल्ला क्या दिन जौन तू खून दी गल करे ने मैं हुसैन होके तेरे नाल वादा करे ना अगर चाली मीला तू तेरे खून दी खुशबू ना आवे मैं हुसैन ना होसा पहला हजरत जौन ते दूसरा हसन दा यतीम कासिम ए बार बार आंदे ते आंदे आका इजाजत है मैदान लगा वन्या इंजे आदे जिमे उन्होंने आदे ना किवे टोरा तू मेरे सज्जाद दा गुलाम है इमाम हसन ने मुश्तबा दी इस निशानी नु आदे ऐतन कीवे टोरा तू मेरे हसन दी निशानी है सुभान अल्लाह जद 28 सफर 50 हिजरी इमाम हसन ने मुश्तबा नु जहर मिली आई ना ते दीवारा दा आसरा लेके जद घर आया है ते जद घर आए फरमाया कासिम दी मां मैं बिस्तरा बना दे तो जद बीबी फरवा ने बिस्तरा बना दिता ना आजादारों उत्ते बिस्तरे ते लेटे ना फरमाया कासिम नु चाहिया बीबी कासिम ने फरमाया अगर सुता हुआ होवे ना उन्हें हाँ ना लाइया आ मेरे सीने ते समा बीबी फरवा गए ते शहजादे नु चाह के लाए ते सीने ते लिटाया तुन पता है जिन्हों जहर मिल वंजे उदे सीने च अग लगी हुई होंदी है शहजादा तड़प के उठे ते रो के आदा है अम्मा मैं कितनी गर्म जाते समाए फरमाया मेरा बचड़ा आ बाबे नु जहर मिल गई ने अज रुकम अल्लाह सुबहान अल्लाह आजादार अल्लाह बाबे नु जहर फिर इमाम अलैहिस्सलाम ने शहजादे नु बुलाया हाँ ते शहजादे दे तवज्जो मेरे पास रख सो एक तावीज बदा शहजादे दे बाजू नाल फरमाया ये संभाल के रखें ये तावीज औखे वेले तोड़े कम आसी ये तावीज मैं तावीज ही सुनावन लगा ये तावीज औखे वेले तोड़े कम आसी इनू संभाल के रख अजादार हूँ बीबी सारी जिंदगी सुचेंदे रह भी ये तावीज कदन कम आसी और रोवण वाला अजादार 28 रजब भाई अली दियाँ धियाँ वतन तो टुरियाँ त्रै शाबान पहुंचे मक्का ते 8 ज़िलहज नु बदे आराम तोड़ के ते 2 मुहर्रम करबला पहुंच गए अजादारों 7वीं नु हो गया पानी बंद आज 8 मुहर्रम तुसी गुजारिए कल 9 दा दिन 9 दा दिन गुजार के जदा लासी न दा मुहर्रम दी रात ते ए दा मुहर्रम दी रात क्यामत दी भरी रात आई अजादारों अली दियां धियां वास्ते जदा लथिए न दा मुहर्रम दी रात ते मौला हुसैन हर खेमे दा दौरा पे करेंदे आए ना ते क्या मत दा मंजर आ किसे खेमे च माँ एक कुर्बानी तैयार पे करेंदी आई किसे खेमे 2 कुर्बानियां तैयार पे करेंदी आए अजादारों उस वेले ढा निकली है जदा कासिम दी माँ दे खेमे च आए ना ते क्या मत दा मंजर आ कासिम दी माँ कासिम दा सर झोली पाए बैठे आए ते रो के हिका गल करेंदे कासिम बचना कल सब तो पहले तेरी लाश खेमे आवे सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह कासिम बचना कल सब तो पहले तेरी लाश खेमे आवे कल सब तो पहले जहरा दे सामने मैसूर खुरू हवा अजादारों अगला जुमला मेरा नहीं एक ईरानी वाइजन उन्होंने जुमला में नकल पिया करे ना
रोन वाला जादार शहजादा अली कासिम, शहजादा अली कासिम माँ नु रो के आदन अम्मा अम्मा ईरानी वाइज जुमले नकल पिया करे ना अम्मा कल हर जवान दी लाश आसी माँ चूमसी माँ रोसी अम्मा अकबर दी लाश आसी अम्मा लैला चुमसी ते रोसी अली असगर दा लाशा आसी अम्मा रुबाब चुमसी ते रोसी अम्मा मेरी लाश कोई ए हो जाए रंग जावनी है। सुभान सुभान अम्मा मेरी लाश को ये हो जाए रंग छावनी है अम्मा तो चुमन दी जाए कोई नहीं मिलनी। अल्लाह हो अकबर आजादारों जदा चढ़े ना। अच्छा चलो एक जुमले का इजाफा करा फिर मैं वैंड करें आजादार जदा ए कल जड़ी रात आसी ना खयाम दे बाहर मौला अब्बास तो शहजादा अली अकबर खलो के चाचा भतरीजा गला पे करे शहजादा अली कासिम कनात के अंदरू खड़े है मौला अब्बास शहजादा अली अकबर नु पे दे कल तुसी मैदान पहले ना बन जाए अली अकबर अगर तुसी मैदान गए ना तुहाडे लहण तो बाद तुहाडे बाबे दे अखां दा नूर मुक वैसी पहले मैं वैसा। शहजादा फरमाया नहीं चाचा तुसा ना वैसो अगर तुसा चले गए तो तुहाडे वंजन नाल मेरे बाबे दी कमर त्रुट वैसी। ए जुमला सुन लिया हसन दे यतीम कासिम ने ते भजदे होए उठा आए जिथा दोए चाचा भतरीजा खलोते आए ते रो के आदे ना चाचा तुसा पहले वैसो ना अली अकबर तुसा पहले वैसो सब तो पहले मैं मैदान वैसा क्यों मेरे लहन नाल ना किसे दी कमर त्रुटनी है ना किसे दी कमर त्रुटनी है ते ना किसे दे अखां दा नूर मुकना है। अल्लाह अकबर जदा चढ़े दा मुहर्रम दा दिन बाहर वंजे ना ते आखे ना चाचा इजाजत है मैं लगा वंजा मैदान फरमावे ना कीवे टोरा तू मेरे हसन दी निशानी है ते अंदर आवे ना ते माँ वेखिया ते कासम अजा जींदा वदे फरमाया अम्मा क्या करा बाहर वंजा ता चाचा इजाजत नहीं देंदा बीबी आख्या कासिम बचड़ा कल सब तो पहले तेरी लाश आवे उस वेले इमाम हसन मुश्तबा दी वसीयत याद आई फरमाया तावीज खोल ते वन चाचे को ले जा वो तावीज खोलिया ते मौला हुसैन दे सामने लेके आए हुण उस तावीज दे जेड़े जुमला लिखा होया ना आजादारो तुहाडे रोवण वास्ते जुमला काफी है वो जुमला लिखा होया हुसैन भेरा अज अगर मैं हसन मौजूद होवा अगर मैं अज करबला होवा हा मैं आप तेरे ते कुर्बान होवा हा मरहबा मरहबा मैं आप तेरे ते कुर्बान होवा हा हुसैन बिरा हसन दी छोटी जी कुर्बानी कबूल फरमा ले। फिर मुंह मदीने वाले पासे फिर गया मुंह मदीने वाले पासे करके फरमाया है हसन बिरा मैंने इतने औखे वेले याद रखिया नहीं अल्लाह इतों इजाजत मिली है मकतल दियाँ किताबा पढ़ो वखरे टिबे ते लै गए मौला शहजादा अली कासिम नो पहले कमीज का सज्जा पासा पाड़े पहले कमीज का सज्जा पासा पाड़े फिर खब्बा पासा पाड़े मौला बास से मंजर वे क्या देने के पे करें दे मौला इन तक कफन पवें देन ए कमीजा पे पाड़ दे मौला इन तक कफन पवें देन फरमाया मैं कफन हुण पिया पवैना वक्त मैं मौके ही कोई नहीं मिलना इस वास्ते मैं कफन हुण पिया पवैना बाद इच मैं मौके ही कोई नहीं मिलना बीबी दी हसरत आई जना बेफरवा दी जो मेरे शहजादे का घोड़ा कनात दी अंदरू आवे जदा सवार होसी मैं वेखा मेरा शहजादा कितना सोहना लगता है अजादारो शहजादा अली कासिम दा कद छोटा ते रकाबा वड़ियां हैं मैं खुद मकतल दियां किताबां पढ़े कि गड्डी दे के रकाबा नू छोटा कीता दोवां पासो ते शहजादा अली कासिम घोड़े ते सवार होए मैं एक जगह तेरा जुमले पढ़े ते मजमे च एक बुजुर्ग खलो के आदे सैयद इंज ना आख मैं आखे किवें आख वो आदन इंज आख जिवें मैं आदा मैं आखे किवें आख वो आदन आख इतना छोटा आ ना कासिम जिसनू करबला दे गरीब आप चाह के सवार कराया मरहबा आओ एंड करिए फरमाया बास मुचे टिब्बे ते चढ़वांज मेरे कासिम दी पहली जंग है मेरे कासिम नो जंग दे फनून सिखा मौला बास उचे टिब्बे ते चढ़न ते शहजादा अली कासिम घोड़े ते सवार हैं ते मैदान च इंजे टुरन न ते मौला बास ने फरमाया कासिम बचड़ा जंग दे फनून पे से कासिम बचड़ा वाग सजे पासे मोड़ जंग दे फन पे सिखे कासिम बचड़ा वाग सज्जे पासे मोड़ फिर फरमाया कासिम बचड़ा हुण वाग खब्बे पासे मोड़ चाचा मर वंजी अज बाबा वेखणा लहो विया
سبحان اللہ فرمایا قاسم بچنا زین چو نکل چاچا مرونی اج بابا ویکھنا لہویا ازادہ رو جدا شہزادہ تیار ہوئے مولا عباس اتھے آئیں جتھا کربلا دے غریب بیٹھے ہوئے آدھن مولا قاسم تیار اللہ اکبر فرمایا وانجو قاسم اللہ دے حوالے شہزادہ میدان چاہے عمر ابن سعد ارزق بے غیرت نو آدھے جلدی کرو بچے نو زین تو لہا جلدی کر بچے نو زین تو لہا اے کمینہ دے میں تلکھا نال لڑا نالا میرے چارے پتر مقابلہ کرے سنو کافی ہوئے سن میرے ونجڑ دی لوڑ نہ پوسی عزاداروں اندہ ہی پتر آئے انج حملہ کیتا ہے واصل جہنم ہوئے دوجہ پتر مقابلے تے آئے واصل جہنم ہوئے تیسرا پتر مقابلے تے آئے واصل جہنم ہوئے جدہ چوتھا پتر واصل جہنم ہوئے ہن ارزق بے غیرہ ہاتھی انگل تے خنجر گھومیدہ ہویا عزاداروں میدان آلے پاسے ٹھوری آئے ایا منظر مولا عباس لٹھا ہے اٹھے آئیں جتا کربلا دا غریبا رو گیا دن مولا میرے جیدیا جوان مرا اللہ اکبر فرمایا مولا میرے جیدیا جوان مرا میرے جینے اکبر نہ مرا میرے جینے قاسم نہ مرا مولا جڑا ہن پیا وین اے تلکھا نہ لڑنا لے اللہ دنائی قاسم نو واپس بلا فرمایا نہیں غازی تو میرے قاسم دے حقی دعا کر اللہ میرے قاسم نو فتح نصیب کرے سیا عزاداروں انج حملہ کیتا ہے حسن دے یتیم عرضک بھی غیرت واصل جہنم ہویا ہے اندے سینے تے سوار ہو کے اندے موت تماچا مار کیا دل ارمان سنو لڑا دی اجازت جو کوئی نہیں اساوے کیا کربلا دے میدان چھ غریب دے قتل دنا کہچائے اللہ اکبر بس مک دی پئی مجلس عزاداروں میرا وقت تمام ہو گیا اللہ اکبر عزاداروں ایک کمینے آدن بھاویں تیرا سال دائے بھاویں تیرا سال دائے لیکن حاشمی خونے اے انج نہیں مریدہ انہوں دھوکے نال مارو ہیک بھی غیرت آدھے تو جنگ ودا کر دے خیمیاں چلو ٹپائے گئی ہے قاسم نے مڑ کے ڈٹا ہیک بھی غیرت ظلم دوار کی دائے زیدے سنبھل نہیں سنگیا عزاداروں خیام علی پاسے مو کی دائے دوئے بائی ودا کیا دن یتیم نواہ یتیم سمجھ کے اوڑا مدا دو یتیم کو آور تینو واسطہ اکبر آئیو اسگر داو میری دات لحناک اے شہزادے دا جنازہ اے شہزادے دا جنازہ ہے بس آخری جملہ اللہ داروں اے شہزادے دا جنازہ ہے اتھا تا جنازہ عزادارہ چاہیا ہے اتھے جنازہ کربلا دے غریب نے چاہیا ہے عزادارو جنازہ چاہ کے اتھے لے آئے جتھا اکبر دا لاشا پہ آؤ ایک پیٹ رک جاؤ اتھے لے آئے جتھا اکبر دا لاشا پہ آؤ ہی کہا